हेलो गाइस, वेलकम बैक आफ्टर सो लॉन्ग। तो अभी हम चाय पी रहे हैं एंड ट्रिप प्लान हो चुकी है एंड हम सारे के सारे निकल रहे हैं मसूरी। तो पहले लेट मी इंट्रोड्यूस यू विद आवर गैंग। सो इस बार हमारे साथ एक फीमेल राइडर भी है, ये नहीं है, ये है श्रद्धा एंड विनय। विनय को तो आप जानते हो, ये हमारे कैमरा मैन है। अभी कैमरा मेरे हाथ में है बट आने वाले टाइम में आप इसी के हाथ में कैमरा देखोगे। इंडी शिफ्टी का मेंबर, इंडी शिफ्टी के कोर मेंबर। और आगे बाकी से मिलते हैं। इसको तो आप जानते ही होंगे, निखिल। चाय पी लो फ्रेंड, चाय पी लो। और आज हमारे साथ दो नए राइडर्स भी जुड़ रखे हैं। यार अपना इंट्रोडक्शन दे दो। तो हम 6 जाएंगे मसूरी। तो आपको पूरा का पूरा प्लान बता देता हूँ। तो अभी अब है, अगर आप देख सकते हैं तो वी आर एट सराय काले खां। यहाँ से हम अपनी ट्रिप स्टार्ट कर रहे हैं। लेट हो गया है बिकॉज बारिश हो गई थी एक्चुअली, अनफॉर्चुनेटली। वेदर फोरकास्ट था कि बारिश होने वाली है बट एज यू नो कि एडवेंचरस तो हम बचपन से ही है ना, फिर भी आएंगे। नेक्स्ट 3 डेज के लिए भी बारिश ही रहेगी। मेरठ में भी बारिश बहुत तेज है, मसूरी में भी रेनफॉल रहेगा। तो किस्मत ऐसी थी कि जिस टाइम पे हमने प्लान किया ये ट्रिप तो बारिश का ही मौसम है। तो वी विल सी क्या होता है। क्या कर सकते हैं यार, अब जाना तो था ही और वीडियो के लिए कंटेंट चाहिए था। काफ़ी टाइम से हम आपसे दूर थे बट अब हम ये शपथ लेते हैं कि कुछ अपडेट करेंगे, अपडेट आता रहेगा और आप लोग मज़े करते रहोगे। तो बेसिकली फंडा ये है, हम लोग आपको सिखाएंगे कैसे बजट ट्रैवलिंग करनी है अपनी बाइक्स पर, या फिर पैदल, या फिर गाड़ी में, या फिर बस में। जैसे जाना है वैसे जाओ यार। हम आपको सारी टिप्स देंगे और जहाँ जहाँ घूमेंगे सब बताएंगे। तो ये 3 बाइक से हम ट्रैवल कर रहे हैं। पेट्रोल हमने भरा लिए हैं, अब निकलते हैं और बाकी अपडेट आपको देते रहेंगे। तो चीयर्स विद चाय। तो गाइस पहला स्टॉप ले लिया यार। दिल्ली से 117 किलोमीटर दूर आ चुके हैं यार। अगला स्टॉप लेंगे यार कुछ देर बाद दोबारा, जब उजाला हो जाएगा। अभी टाइम हो रहा है अराउंड 6:15 6:20। चाय पीने रुके हैं यार, दर्द बहुत हो रहा था। 117 किलोमीटर कवर हो चुके हैं, पीठ की लग चुकी है, ठंड बहुत है पर ठीक है, बढ़ रहे हैं आगे। थोड़ी देर बाद मिलते हैं यार। यार आपको बाइक का हाल भी दिखाना था। तो बेसिकली यार मैंने जैसे बताया था आपको कि बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, तो पूरे रास्ते में कीचड़ हो रखा है। सो शायद आप देख पा रहे होंगे हमारी बाइक का, अरे हाल बहुत ज़्यादा बुरा है। पूरी बाइक में कीचड़ हो गई है, जाके धोनी पड़ेगी। साफ बाइक लेके आए थे, सब गंद मच गया है। ओके बाय। ओके गाइस, तो आइए मिलते हैं हमारे HM गाय से। ये हमारे HM गाय। हेलो फ्रेंड्स, निखिल।
मिले तो हैं आपसे बहुत बार। निखिल कहाँ पे है भाई अभी हम? से आ गया है मज़ा आ रहा है तुम्हें? आ ही रहा है मौसम का वैसे बाकी भाई ये आए हमारे साथ बाकी भाई आए, भाई का फास्ट है आज। ये हमारे बड़े भाई हैं मतलब दिल्ली से मसूरी 100 किलोमीटर दूरी अप डाउन नहीं। सही बात है भाई, सही बात है, एकदम सही बात है। बारिश है फिर भी रुक नहीं रहे। रुकेंगे क्यों भाई, चलते रहेंगे मजा यार। यही है। मजा तो यही है। मुंह क्यों ढका हुआ है भाई आपने, क्या कर रहे हो ये? अबे ठंड हो रखी है। ये देखो लड़की पोज दे रही है। ओके गाइस, वेलकम बैक। तो यार बहुत तेज़ बारिश हो रही है, तो हम रुक गए एक रेस्टोरेंट में। यहाँ पे हम थोड़ा पेट पूजा कर रहे थे, और अभी हमारे साथ हैं विनय। तो अब हम कुछ बात करते हैं। सबसे पहले हमने करीब 150 किलोमीटर पार कर लिया। तो अब रात का सफ़र था, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली, समझने को मिली। तो अब मैं विनय से पूछना चाहूँगा कि विनय, आप हमारे व्यूअर्स को कुछ अगर टिप देना चाहें, कुछ सलाह देना चाहें कि अगर आप रात को ट्रैवल कर रहे हैं, अगर आप रात को बाइक राइड कर रहे हैं, तो क्या चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए? सबसे पहली चीज़ तो मेन कंडीशन आपकी बाइक की बहुत टिप टॉप होनी ज़रूरी है कि रात के टाइम पे कोई भी आपको नहीं मिलेगा, मैकेनिक हो या कुछ भी हो। तो मेक श्योर कि आपके पंचर्स वगैरह जो भी है बाइक के वो फिक्स होने चाहिए, ठीक है। और आपकी बाइक की कंडीशन ऐसी होनी चाहिए कि बीच में ब्रेक डाउन ना हो। और द सेकेंड थिंग इज़ कि आपकी जो मेन चीज़ है, एक तो आप कैसे चल रहे हैं, किस फॉर्मेशन में चल रहे हैं, आपकी लाइट्स जो है पार्किंग लाइट्स वो कैसे काम करनी चाहिए, वो होनी चाहिए मैं तो कहूँगा, क्योंकि वो बहुत बेनिफिशियल होती है। क्योंकि रोड्स पे ज़रूरी नहीं है हर रोड पे लाइट होगी। और सबसे मेजर चीज़ है, जब आप एक फॉर्मेशन में चल रहे हैं तो आपको एक डिस्टेंस मेंटेन करना है, क्योंकि सडन ब्रेक आगे वाला मारेगा तो पीछे वाले की बाइक लगने के बहुत चांसेस होते हैं। तो ये 3 चीज़ें हैं जो मेजरली मैं बोलूँगा रात में ट्रैवल करते समय बहुत ज़रूरी है। और स्पीडिंग स्ट्रेच आई वुड से कि अवॉइड ही करें रात के टाइम पे स्पेशली। मिनिमम मैक्सिमम बोलूँगा 60 किलोमीटर्स और मिनिमम 40 इतना रखे स्ट्रेच में, क्योंकि बारिश के टाइम पे ब्रेक्स भी बहुत काम करना बंद कर देती हैं। तो गियर ब्रेकिंग यूज़ कर सकते हैं उस दौरान। बाकी यही है अभी तक। तो फिलहाल के लिए इतना ही। तो स्टे ट्यून गाइस। यार बारिश से परेशान करा हुआ है, 5 मिनट चलते हैं फिर दोबारा बारिश स्टार्ट हो जाती है। बहुत अच्छा हमें यहाँ पे आप देखिए हाल। ये देखिए गाइस कितनी बारिश हो रही है। चलिए जब बारिश रुकती है फिर दोबारा स्टार्ट करेंगे, अभी तो यहीं रुके हुए हैं।